आदतन वो अपराधी थे, मतलब कई केसेस में पहले भी वो बुक हो चुके हैं। मैं क्या कह रहा हूँ, मेरे ऊपर अगर कोई 10 मुकदमा लाद दे, मेरे ऊपर भी एक मुकदमा हुआ, यानी कि मैं अपराधी हो गया। उत्तर प्रदेश में एक विधायक के गांव में जाके मैं उनकी तस्वीर दिखा दिया, तो मेरे ऊपर उन्होंने मुकदमा लाद दिया, यानी कि मैं आरोपी नहीं हूँ, अपराधी हूँ। अभी भी गुलाबो देवी का एक इंटरव्यू करने गए थे एक पत्रकार, उन पे भी केस हो गया। वो अभी बेचारे 7-8 दिन से जेल में है। उसके खिलाफ भी हम लोग बोले हैं। सिद्दीक कप्पन साहब कई महीनों 2 साल उसके खिलाफ भी हम लोग बोले हैं। हाँ, नेहा सिंह राठौर के ऊपर नोटिस गया, उस पर भी हम लोग बोले हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ सीधे शब्दों में, जो लोग जनता की आवाज उठा रहे हैं उनके ऊपर किसी सरकार, राज्य बदल जा रहा है, सरकारें, विचारधारा वाली सरकारें बदल जा रही हैं, लेकिन पत्रकारों पे और आवाज उठाने वालों पे मुकदमा जारी है।